हेलो दोस्तों, इस वीडियो में बताने वाला हूं कि अगर आपके फ़ोन पर व्हाट्सएप मैसेज आने पर आवाज़ नहीं आता है तो इस प्रॉब्लम को आप लोग कैसे ठीक करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जब भी आपके फ़ोन पर व्हाट्सएप पर आपको कोई मैसेज करता है तो उस मैसेज का जो साउंड है वो आपको सुनाई नहीं देता है। तो इसका पहला रीज़न ये हो सकता है कि अगर आपने अपने फ़ोन को साइलेंट मोड में कर दिया होगा, या तो फिर आपके फ़ोन पर डू नॉट डिस्टर्ब करके जो सेटिंग होता है वो अगर इनेबल रहता है तब आपको ये प्रॉब्लम आता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको सेटिंग में जाना है और यहाँ पर आपको साउंड एंड वाइब्रेशन में क्लिक करना है। और यहाँ पर आपको चेक कर लेना है कि आपके फ़ोन में मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन वॉल्यूम और नोटिफिकेशन वॉल्यूम, ये तीनों को दोस्तों आपको चेक करनी है कि कहीं ये जो है साइलेंट मोड में तो नहीं है। अगर यहाँ पर साइलेंट मोड में नहीं है तो आप लोग देख सकते हैं मैंने इसको कितना सेटिंग कर रखा है। तो इस तरीके से आपको नोटिफिकेशन वॉल्यूम को आपको देख लेना है। और उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करनी है, आपको जाना है अपने फ़ोन के फिर से सेटिंग्स में, और यहाँ पर आप लोगों को एप्लीकेशन में जाना है और उसके बाद यहाँ पर सी ऑल एप्लीकेशन में क्लिक करें। और फिर यहाँ पर आप लोगों को सर्च बार में क्लिक करना है और व्हाट्सअप लिख के इस तरीके से आपको सर्च करना है और उसको ओपन करें। ओपन करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को इस तरीके से दिखेगा। तो अब यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन का ऑप्शन आ रहा है, तो नोटिफिकेशन में क्लिक करके दोस्तों आप लोग यहाँ पर इसमें नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। तो जैसे ही नोटिफिकेशन को ऑन करेंगे तो आपको यहाँ पर ये जो प्रॉब्लम आ रहा था साउंड में वो नहीं आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर ठीक कर सकते हैं। तो कई बार क्या होता है ना कि नोटिफिकेशन ही नहीं आता है, आपके फ़ोन में व्हाट्सएप में मैसेज का नोटिफिकेशन बंद रहता है। तो इस वजह से भी हो सकता है कि आपको प्रॉब्लम आ रही हो। तो एक बार इसको इनेबल कर लें।